सभी प्रेक्षक महाशय को नमस्कार। आज हमारे साथ है डॉक्टर कोन मुरलीधर रेड्डी, पल्मोनोलॉजिस्ट, सेंचुरी हॉस्पिटल। हाय सर। हेलो। कैसे हैं आप? ठीक है। गुरकुटे क्यों आते हैं डॉक्टर जी? वो गुरकुटे प्रॉब्लम वो मोटे वाले लोगों में कॉमन कंप्लेंट रहता। वो क्या है, स्लीप पार्टनर बोलते कंप्लेंट, आदमी के साथ स्लीप पार्टनर बोलेंगे। वो प्रॉब्लम वो क्यों आता, मतलब वो वायुमार्ग होते इधर, वो नींद के समय पे वो नैरो रहता, वो मजिल टोन पूरा कम होता। वो समय पे पूरा मार्ग कम बंद हो जाता। उसके ऊपर फोर्स से हवा जाने के समय पे वो वाइब्रेशन से वो आवाज़ आता बाहर। वो क्यों आता बोल के, वो कभी कभी लोगों में नाक का प्रॉब्लम रहता, कभी कभी लोगों में इधर थ्रोट का प्रॉब्लम रहता, कभी कभी लोगों में वो शॉर्ट नेक है, वो लोगों में वो ये कराटा मारना वो प्रॉब्लम ज़्यादा रहता। इसका इलाज कैसे करवा सकते हैं डॉक्टर जी? वो पहले वो कराटा प्रॉब्लम से ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप प्रॉब्लम आता, वो चेक करना पड़ता। वो स्लीप स्टडी बोल के टेस्ट रहता, नींद के समय पे वो पूरा टेस्ट करना पड़ता। वो हॉस्पिटल में एडमिट करके कभी कभी समय पे घर में भी आके करेंगे वो टेस्ट। वो नींद के समय पे पूरा 6 घंटे तक वो टेस्ट रहता। वो समय पे AHI बोल के एक इंडेक्स रहता, वो क्या है, वो सिवियरिटी क्या है, वो टेस्ट में बता सकते। वो टेस्ट के बाद सिवियर है तो वो नाक का प्रॉब्लम और थ्रोट का प्रॉब्लम को चेक करने के लिए एक स्कैन करना पड़ता, डायनामिक MRI बोल के एक स्कैन करना पड़ता। वो स्कैन में वो नाक का प्रॉब्लम है तो वो ENT सर्जन वो स्नोरिंग का सर्जरी कर सकते। वो सर्जरी कभी कभी लोगों में फीजिबल नहीं रहता, वो इधर प्रॉब्लम नहीं है तो वो लोगों में वो CPAP थेरेपी बोल के वो बड़ा मास्क वो फेस में रखकर वो पूरा नींद के समय पे कंटिन्यू करना। वो ट्रीटमेंट लाइफ लॉन्ग रहता। वो ट्रीटमेंट से कॉम्प्लिकेशंस कुछ भी नहीं रहता, वो ट्रीटमेंट्स कंटिन्यू करना पड़ता। वो ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया प्रॉब्लम सीवियर है तो वो प्रॉब्लम से वो हार्ट का कॉम्प्लिकेशंस रहता, वो ब्रेन का कॉम्प्लिकेशन, स्ट्रोक्स रहता, एंग्जाइटी रहता। वो कभी कभी लोगों में BP शुगर यंग एज में आना पड़ता। वो कॉम्प्लिकेशंस प्रिवेंट करने के लिए वो ट्रीटमेंट ज़रूरत करना पड़ता। ज़्यादा से ज़्यादा मोटापे लोगों में ये गुरकुटे अधिक दिखते हैं, ऐसे क्यों डॉक्टर जी? वो मोटे लोगों में वो इधर नेक शॉर्ट रहता, उसके बाद इधर टिश्यू वो क्या है, मजिल्स भी वो दब्बा रहता। उस नींद के समय पे ऐसी लोगों में वो हवा का रास्ता वो लोगों में नींद के समय पे बंद होता, वो समय पे वो गुरकुटे आता। थैंक यू डॉक्टर जी, आपने हमारे प्रेक्षक महाशय को बहुत अच्छे बातें बताए हैं। थैंक यू। ये है आज का एपिसोड। अगले एपिसोड में फिर मिलेंगे। मैं हूँ अनेरी। नमस्कार।